Hello and welcome to An Academy, and this is our channel An Academy Cat. A very good afternoon to all the learners of An Academy. Guys, Thursday 1 p.m. we are going to prepare for CMAT GK. Okay, now that the days of CMATs are announced, 22 and 27 will be CMAT. We all know GK section jo hai CMAT ka bahut hi zyada important hai, because equal importance is given to CMAT GK according to LRDI, QA and VARC. दोनों को इक्वल इम्पोर्टेंस दिया गया है जीके को भी. सो इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू प्रिपेयर फॉर जीके सेक्शन वेरी प्रॉपरली इन आवर क्लास गाइस. तो आई होप एवरीबडी विल मेक नोट ऑफ दिस एंड विल जॉइन मी फॉर थर्सडे सेशंस ऑन अन अकेडमी फॉर सीमैट जीके. ओके, सो वी आर गोइंग टू डू अ स्लाइट ओरिएंटेशन ऑफ हाउ जीके सेक्शन इज there in CMAT. Okay, CMAT mein what types of questions are asked, what is the orientation, what should be the approach for CMAT GK, I am going to tell you in this session. We are going to do paper analysis of 2 years. Okay, 2 saal ka paper analysis hum log karne wale hai, 2020 and 2019. Okay, 2020 or 2019 ke year ka paper analysis karenge hum log and check what types of questions are actually asked in this examination. So very good afternoon guys. Can everybody please give me a thumbs up in the comment section if you can hear me and see me properly. क्या आप मुझे से देख और सुन सकते हैं? So let's go ahead guys, let's go ahead in the session. So all the people who don't know me, I am advocate Rishikesh Kate, MBA LLB, 6+ years of teaching experience, and I will be guiding you for your GK and current affairs section for various entrance exam that goes for ZAT, IIFT, CMAT and particularly TISS. So let's go guys, let's go ahead in the session. Why we should go for the plus subscription? The big question for today is because An Academy's plus subscription is enhanced learning experience with high tech features, especially brought to you by An Academy. So guys, you can have access to all the quizzes and the test materials on the plus platform, which will be helpful for you to track your progress. अपना progress track करने में ये अपनी बहुत ज़्यादा मदद करेगा. Then you can also have access to the leaderboard, which will eventually help you to maintain the competitive edge for various entrance exam. And also guys, no matter what doubt you have, चाहे वो basic हो या फिर advanced हो, you can address all of them in this session. Because all the plus educators, they offer you live doubt solving session right in the middle of the course. So how do you go for this amazing subscription? सबसे पहले तो आपको An Academy का learning application जो है उसे download करना होगा. After that you have to install the application. Install करने के बाद go in the plus section, select your course that is CAT, and then simply get your subscription. The 1 year subscription plan goes for 17,500 rupees only. And if you want to start early with your preparation, first year hai, second year hai aapke graduation ka, ya fir third year hai aapke engineering ka, you can go for the 2 year subscription plan that goes for 21,000 rupees. But guys, मेरा जो नाम है आपके बहुत काम आ सकता है, RUSHI. With this code guys, you can get a straight away 10% discount on your subscription. So this will go for 15,750, the one amount I was referring to you before, and this will go for 18,900 rupees only guys. Okay, 18,900 रुपए में जाएगा. My plus course is already live on plus. 21st December से मैंने प्लस कोर्स शुरू किया है. आई एम कवरिंग स्टैटिक जीके एज वेल एज डायनामिक जीके फॉर वेरियस ओमेट्स. तो हमने ऑलरेडी स्टैटिक जीके कवर किया है. वी विल बी स्टार्टिंग विद डायनामिक जीके फ्रॉम टुमारो. इन द अक्टूबर कोर्स मैंने आप लोगों को जनवरी से लेकर अगस्त तक का डायनामिक डेटा दिया था. अवार्ड्स एंड रिकग्निशन, मर्जर्स, इंपॉर्टेंट डेज, बुक्स एंड ऑथर्स, स्पोर्ट्स अपडेट, अपॉइंटमेंट्स, बिजनेस अवेयरनेस, सारा कुछ मैंने तब दिया था. इन दिस मंथ आई विल बी रोलिंग आउट टू यू द डेटा फ्रॉम सेप्टेम्बर, अक्टूबर एंड द मंथ ऑफ नवम्बर. ओके, तो एवरीबडी गाइज, स्टिल देयर इज टाइम टू एनरोल फॉर माई क्लास. गेट ऑन द प्लस सब्सक्रिप्शन एंड एंजॉय लर्निंग विथ An Academy. तो चलिए गाइज, शुरू करते हैं आज के सेशन को. लेट अस स्टार्ट विथ टूडे सेशन. मे आई प्लीज हैव थम्स अप इन द कमेंट सेक्शन? क्या मुझे कमेंट सेक्शन में थम्स अप मिल सकते हैं, सो दैट आई कैन नो यू आर देयर इन द क्लास? एवरीबडी गाइज, कम ऑन. So we are going to analyze 2 years paper, okay? 2 saal ka paper hum log analyze karne wale hai, that is 2020 and 2029, and check what types of GK questions are asked, okay?
कौन से टाइप के जीके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सीमैट में। सो गाइस चलो, सो लेट्स स्टार्ट विथ टुडे सेशन। सो सीमैट 2020 द फर्स्ट क्वेश्चन। सो इफ यू नो द आंसर गाइस, अगर आप लोगों को आंसर इसका पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं व्हाट इज द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। डज एनीबडी इन द कमेंट इन द क्लास नोज हु रोट द बुक पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर। ये बुक किसने लिखा है। Anybody, can you take up the challenge, guys? Who wrote the book, The Paradoxical Prime Minister? Anybody? Anybody, guys? The Paradoxical Prime Minister? Okay. So nobody knows the answer. The correct answer for this question is Shashi Tharoor. Okay, Shashi Tharoor is the author of The Paradoxical Prime Minister. Okay, Paradoxical Prime Minister, ye book Shashi Tharoor ji ne likhi hai. Now guys, what you have to note here is there is a question that is asked from the section of books and authors. Okay, books and authors ke jo ka jo section hai वो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है अगर हम सीमैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो। इफ वी आर प्रिपेयरिंग फॉर सीमैट, बुक्स एंड ऑथर्स बिकम अ इम्पॉर्टेंट टॉपिक। नाउ सी गाइस, मेजरली जीके के बारे में जब भी हम बात करते हैं, आई टोल्ड यू इन माय प्रीवियस सेशन आल्सो कि जीके के सेक्शन में जब भी हम बात करते हैं देयर आर टू इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट, वन इज स्टैटिक जीके एंड अनदर वन इज डायनामिक जीके। स्टैटिक जीके में पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बट डायनामिक जीके ओके जो चेंज होते रहता है, विच इज पर्टिकुलरली करंट अफेयर्स वाला सेक्शन, उसमें अलग अलग सेक्शंस हैं। बुक्स एंड ऑथर्स, अवार्ड्स एंड रिकग्निशन, मर्जर्स एंड एक्विजिशन, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है, इंपॉर्टेंट डेज है, फिर अलग अलग पॉलिसीज है, स्कीम्स है गवर्नमेंट के, ये सारी चीज़ें पूछी जाती है। तो गाइज वी हैव टू प्रिपेयर आर सेल्फ फॉर दैट पर्टिकुलर सेक्शंस। ओके, डायनामिक जीके के ये जो सेक्शंस है इसे हमें अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए इफ वी आर रियली टारगेटिंग सीमैट 2021। सीमैट 2021 को अगर हम अच्छे से टारगेट कर रहे हैं, यू शुड बी वेरी गुड विद डायनामिक जीके, स्पेशली बुक्स एंड ऑथर्स एंड करंट हैपनिंग्स। ओके, तो आगे चलते हैं, लेट्स गो अहेड एंड सी व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, दूसरा क्वेश्चन क्या आया था सीमैट 2020 में। सीमैट 2020 द नेक्स्ट क्वेश्चन वाज वायो। ओके, वायो इज अ प्रोडक्ट ऑफ विच कंपनी। ओके, कौन से कंपनी का प्रोडक्ट है वायो। नाउ गाइस, पर्टिकुलरली दिस इज बिजनेस अवेयरनेस। ओके, बिजनेस अवेयरनेस कहो या फिर उसे कॉर्पोरेट जीके कहो, विच एवर यू लाइक। ओके, कॉर्पोरेट जीके एंड बिजनेस अवेयरनेस आर टू ब्रदर्स फ्रॉम द सेम मदर। ओके, एक ही मॉम से वो दो अलग अलग बेटे हैं। तो द टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आर वेरी सिमिलर इन कॉर्पोरेट जीके। जैट में पर्टिकुलरली कॉर्पोरेट जीके कहते हैं, TISS, फिर CMAT एंड IIFT में वी कैन कॉल इट बिजनेस अवेयरनेस। हाउएवर द ओरिएंटेशन फॉर ऑल दिस एग्जामिनेशन इज डिफरेंट। जैट इज अ बिजनेस स्कूल, तो वो बिजनेस रिलेटेड ज्यादा क्वेश्चंस पूछेगा। फिर IIFT इज अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, तो इट विल आस्क फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन फाइनेंशियल क्वेश्चंस मोर। TISS इज पर्टिकुलरली अ सोशल इंस्टीट्यूशन, सो इट विल फोकस मोर ऑन द सोशल एस्पेक्ट ऑफ योर एस्पिरेशन। एंड CMAT इज मैनेजमेंट एग्जाम, तो मैनेजमेंट रिलेटेड या फिर मिसलेनियस फॉर्म में क्वेश्चन पूछे जाते हैं CMAT में। एंड दैट्स द रीजन वाई वी आर डूइंग द पेपर एनालिसिस। हम इसी के लिए पेपर एनालिसिस कर रहे हैं, सो दैट आप लोग समझ सको कि कौन से टाइप के क्वेश्चन आते हैं CMAT में। ओके, नाउ दिस इज अ वार्निंग बेल फॉर अस बिकॉज यस्टरडे ओनली CMAT के डेट्स अनाउंस हुए हैं। द प्रोबेबल डेट्स फॉर CMAT विल बी 22 February। ओके, 22 February एंड 27 February गाइस। ओके, तो इमीडिएटली टू डेज आफ्टर TISNET, ओके, TISNET के दो दिन के बाद ही इमीडिएटली हमें CMAT को अपियर होना होगा। सो लेट्स गो अहेड गाइस। सो द करेक्ट आंसर, एवरीबडी नोज हियर कि करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज वायो। ओके, वायो इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। एनीबडी इन द कम वायो इज द क्वेश्चन एंड इट इज द प्रोडक्ट ऑफ सोनी। ओके, सो वायो के लैपटॉप्स पहले आते थे, बट नाउ दे हैव स्टॉप्ड द प्रोडक्शन ऑफ सोनी वायो लैपटॉप्स। सो वायो वॉज अ वेरी पावरफुल प्रोडक्ट फ्रॉम द सोनी लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स, i3, i5, i7। सो कमिंग इन वेरियस कलर वेरियंट, तो दैट वॉज अ वेरी पॉप्युलर प्रोडक्ट फ्रॉम द कंपनी सोनी। ओके, तो आगे चलते हैं, नाउ लेट्स सी अहेड व्हाट वाज द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, हाउ मेनी ओवर्स, ओके, हाउ मेनी ओवर्स वेर अलाउड पर साइड इन द इनॉग्रल
1975 क्रिकेट वर्ल्ड कप? कैन एनीबडी इन द सेशन गिव मी द आंसर इन द कमेंट सेक्शन? कमेंट सेक्शन में कोई मुझे इसका आंसर बता सकता है? हाउ मेनी ओवर्स वेर अलाउड? दिस इज अ मिसलेनियस जीके गाइस, ओके, दिस इज नाउ मिसलेनियस जीके, ये मिसलेनियस जीके है फ्रॉम स्पोर्ट्स सेक्शन, ओके, स्पोर्ट्स सेक्शन से ये मिसलेनियस जीके है. सो द क्वेश्चन इज मिसलेनियस जीके टाइप बट आज फ्रॉम द स्पोर्ट्स सेक्शन. सो एनीबडी इन द कमेंट सेक्शन गाइज कम ऑन, आई कैन सी देर आर पीपल हु आर वॉचिंग दिस सेशन. आर यू नॉट अप फॉर द चैलेंज सीमैट 2021 गाइज? कैन एनीबडी गिव मी द आंसर? हाउ मेनी ओवर्स वेर अलाउड? How many overs were allowed per side in the inaugural 1975 Cricket World Cup? कौन है? और how many overs? Can anybody give me the answer? Come on guys, time is clicking. I'll wait for 5 more seconds. And the correct answer, okay, the correct answer for this question is, एक सेकेंड, यस, ओके, अभी दिख रहा है. आई वॉज वंडरिंग वाई आई कुड नॉट सी द क्वेश्चन कमेंट्स गाइज, बट आई थिंक सो देर वॉज सम लैग फ्रॉम यूट्यूब, तो मैंने अभी रिफ्रेश किया है. And now I can see your comments. Hello Pooja, very good morning, welcome to the class. Hello Raj, good morning, welcome to the class. Nitesh, Pooja, Dolly, Mohita, sab log, Tanvi, sab log guys, welcome to the class. Okay, okay, okay. Ka karne wale the, ye wala karwaya hai. Nahi, we were supposed to do, main TISS, okay, TISS ka we are going to do 2019, 2017 and 2018, okay, sir, aapko comments aa rahe hai, okay, haa, abhi dikh rahe hai guys, okay, now I am able to see your comments. Hello Sheetal, very good morning, welcome to the class. So guys, I am sorry, there was some problem from my side, toh tumhare comments mujhe nahi dikh rahe the, but now I can see your comments, ab mujhe tum logo ki comments dekh rahe hai. And 60 is the correct answer. Okay, 60 is the correct answer for this question. So miscellaneous GK sports section. Okay, miscellaneous GK sports section. Hello Sagar, welcome to the class. So Nitesh, Unacademy pe ho gaya hai ye wala. Nitesh, this is for the people who have missed. Guy. Okay, ye un logo ke liye hai jo wo session un logo ne miss kar diya tha. And this is orientation. Okay, and this is orientation every Thursday guys. Okay, every Thursday. Every Thursday, 1 बजे, every Thursday 1 PM, we will prepare for CMAT GK. Okay, CMAT GK के लिए हम हर Thursday को prepare करेंगे. Every Thursday 1 PM. Take a note of this. Take a note of this, guys. Thursday 1 PM. Okay, Thursday 1 PM. Hello Akshay, good morning and welcome to the class. So Nitesh, I believe you have some extra information related to this question. Can you tell us in the comment section, Nitesh? Can you tell us the extra information of this question in the comment section quickly? So, India, yes, 1 pm daily class nahi hoga. Shrutika daily sessions will be at 11 am. Okay, daily sessions will be at 11 am. CMAT ka bhi notification aa gaya. Yes, CMAT ka bhi notification aa gaya. Daily sessions will be at 11 am. That will be for all the OBETs. Usme static GK, dynamic GK hum prepare karenge. Thursday 1 baje ka jo session hai, wo sirf aur sirf CMAT GK ke liye hoga. Okay, only for CMAT GK. Only for CMAT GK. India is the only country. Yes, only India is the only country to win 60, 50 and 20 overs World Cup. Absolutely correct. Absolutely correct, Nitesh. Sir, next question करिए. Okay, next question. Who is the founder of, who is the founding member of Muslim League? Okay, who is the founding member of Muslim League? Who is the founding member of Muslim League? Can anybody in the comment section tell me? आपने वो जो YouTube पे टिस्नेट सीरीज ली थी उसका PDF है ना ग्रुप में. I will be sending that today, तन्वी. आज मैं टेस्टनेट 2.0
और जो भी पीडीएफ्स मेरे पास पेंडिंग है आज मैं वो सारे ग्रुप में भेज रहा हूँ, सेंडिंग देम ऑल इन ग्रुप टुडे। नितेश ने कहा डी, सागर ने कहा डी, ओके, तन्वी ने भी कहा डी, अभिषेक गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, वेलकम टू द क्लास, मोहिता ने कहा डी, डॉली ने कहा डी, एंड डी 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 डी, यस सर ये क्वेश्चन, अरे सागर दिस मैंने ऑलरेडी बताया, इट इज फॉर द पीपल हु हैव मिस्ड द सेशन एंड वी आर डूइंग अ सीमैट ओरिएंटेशन। हम सीमैट ओरिएंटेशन में 2020 और 2019 का पेपर एनालिसिस कर रहे हैं। ओके सो नवाब ख्वाजा सलीमुल्ला, ओके नवाब सलीमुल्ला इज द करेक्ट आंसर, ओके करेक्ट आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि मोहम्मद अली जिना इज द फाउंडर मेंबर ऑफ द मुस्लिम लीग, बट नो गाइज, मोहम्मद अली ज्वाइन मुस्लिम लीग लेटर, ओके बाद में उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया था। आगा खान एंड नवाब सलीमुल्ला दीज वर द फाउंडिंग मेंबर, बट नवाब सलीमुल्ला इज कंसिडर्ड एज द फाउंडर और फाउंडर ऑफ मुस्लिम लीग। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। इन इंडिया, ओके इन इंडिया हाउ मेनी बैंक्स वर नेशनलाइज ड्यूरिंग द सेकेंड राउंड ऑफ नेशनलाइजेशन, ओके इन इंडिया हाउ मेनी बैंक्स वर नेशनलाइज ड्यूरिंग द सेकेंड राउंड ऑफ नेशनलाइजेशन, दिस इज बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्शन, ओके दिस इज बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्शन, ये बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया है। सर 29th की टिस ओरिएंटेड होगी या सीमैट, ऑल ओमेट्स, ऑल ओमेट्स, सारे ओमेट्स के लिए होगा नितेश, सारे ओमेट्स के लिए होगा, एंड मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस हम करंट अफेयर्स करने वाले हैं ना, तो करंट अफेयर्स में आई एम इंक्लूडिंग एवरीथिंग, रैंडम क्वेश्चंस, बुक्स एंड ऑथर्स, अवार्ड्स, इंपॉर्टेंट डेज, अपॉइंटमेंट्स, मर्जर्स, सब कुछ मैं इंक्लूड कर रहा हूँ इन द 500 क्वेश्चन टेस्ट। 500 क्वेश्चंस का जो टेस्ट है उसमें सब कुछ इंक्लूड कर रहा हूँ मैं, ओके सब कुछ इंक्लूड कर रहा हूं मैं। एंड नितेश ने कहा बी, सागर ने कहा एट, शिवांगी ने कहा ए, मोहिता ने कहा एट, तन्वी ने कहा सी, ओके स्टैटिक भी है, यस स्टैटिक भी है, स्टैटिक भी है। एंड गाइस इन इन द सेकेंड राउंड ऑफ नेशनलाइजेशन सिक्स बैंक्स, ओके सिक्स बैंक्स वर नेशनलाइज, छह बैंक्स नेशनलाइज हुए थे, आठ नहीं, नॉट एट, सिक्स बैंक्स वर नेशनलाइज्ड, ओके बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्शन से ये क्वेश्चन है गाइस। नेक्स्ट द एग्जिम पॉलिसी, ओके एग्जिम पॉलिसी ऑफ इंडिया इज प्रिपेयर्ड बाय, द टेस्ट इज इन माय स्पेशल क्लास, द टेस्ट इज इन माय स्पेशल क्लास मेहर, इट इज ऑन 29th of August, सॉरी 29th of December, स्टार्टिंग एट 4 PM, ओके 4 PM को ये टेस्ट होगा, दैट विल गो टिल 8 PM, ओके 4 आवर्स, 4 आवर्स, 500 क्वेश्चंस, 4 आवर्स, 500 क्वेश्चंस विल बी देयर इन दैट पर्टिकुलर टेस्ट, ओके सो द एग्जिम पॉलिसी ऑफ इंडिया इज प्रिपेयर्ड बाय, एग्जिम पॉलिसी कौन प्रिपेयर करता है, मोहिता, सागर, शिवांगी, तन्वी, मेहर, नितेश, पूजा, कम ऑन गाइस आंसर, द एग्जिम पॉलिसी ऑफ इंडिया इज प्रिपेयर्ड बाय, द एग्जिम पॉलिसी ऑफ इंडिया इज प्रिपेयर्ड बाय, सो तन्वी कल पॉलिटी कितने बजे, कल पॉलिटी मैराथन एट 5 PM टुमारो, पॉलिटी मैराथन एट 5 PM टुमारो, ऑल्सो टुमारो देर इज लाइव मॉक, ओके 11 AM कल लाइव मॉक जीडी होगा, लाइव मॉक जीडी टुमारो, एंड द टॉपिक इज अगेन मर्जर्स ऑफ बैंक्स, मर्जर्स ऑफ बैंक इज द टॉपिक फॉर टुमारो जीडी, टॉपिक फॉर टुमारो जीडी, एंड द करेक्ट आंसर इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, ओके द करेक्ट आंसर इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, सागर चेक वेर इज शी, चेक द करेक्ट आंसर इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स गाइज, कैन एनीबडी टेल मी द यूनियन द कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स कौन है, कैबिनेट मिनिस्टर फॉर, हाय पुष्कर गुड आफ्टरनून वेलकम टू द क्लास, हु इज द यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर फॉर कॉमर्स एंड इंडस्ट्री,
Anybody, guys, come on. The cabinet ministry. Anybody can tell? The Minister of Commerce for Cabinet Ministry. Piyush Goyal, correct answer, Nitesh. Piyush Goyal. By the way, also guys, today 7 PM, today 7 PM in my special class, we will have daily GK updates. Okay, daily GK updates ka hum session karenge aaj ke tarikh mein 7 PM ko. Okay, 7 PM today, daily GK updates. Piyush Goyal. Achcha, not a problem, Sagar, not a problem. Then, which Indian has become the first woman in the world to be awarded with the International Maritime Organization Award for Exceptional Bravery at Sea? Which Indian has become the first woman in the world to be awarded with the International Maritime Organization Award for Exceptional Bravery at Sea? P.V. Sindhu, Radhika Menon, Bhavna Kant, ya fir Avni Chaturvedi? Avni Chaturvedi, come on guys. Which Indian has become the first woman in the world to be awarded with the International Maritime Organizational Award for Exceptional Bravery at Sea? Anybody? मोहिता ने कहा सी, सागर ने कहा सी, शिवांगी ने कहा सी, शिवांगी ने कहा सी. कम ऑन नितेश, व्हाट इज योर आंसर? नितेश तन्वी मेहर, नितेश तन्वी एंड मेहर, यस ओके. नितेश, हैव अ गुड डे अहेड, हैव अ गुड डे अहेड. यस, and the correct answer is Radhika Menon. Okay, the correct answer is Radhika Menon. Okay, the correct answer is Radhika Menon. Next question. What do you call the study of inscriptions? What do you call the study of inscriptions? What do you call the study of inscription? Ye humne history mein kiya hai. We have studied, जब मैंने तुम लोगों को history पढ़ाया था. We have studied, जब मैंने तुम लोगों को history पढ़ाया था. Dolly ने कहा D. तन्वी ने भी कहा D. सागर ने भी कहा D. Yes, paleography is actually the study of ancient history. Okay, ancient history. फिर आर्कियोलॉजी एक्सकवेशंस. ओके, आर्कियोलॉजी इज एक्सकवेशन. न्यूमिस्मैटिक. ओके, न्यूमिस्मैटिक इज कॉइन्स. एंड एपिग्राफी इज इंस्क्रिप्शंस. ओके, एपिग्राफी इज इंस्क्रिप्शंस. ऑलराइट, यस, करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, ग्रेप वाइन इज द टर्म यूज्ड इन रिलेशन टू द Grapevine is the term used in relation to email communication, group communication, formal communication, and informal communication. Grapevine is a term used in relation to the. Now this is business communication, guys. Okay, business communication ka question hai ye. Business communication. Business communication. All the commerce graduate, BBA में अगर कोई होगा तो you must be knowing about this term called grapevine. Okay, about this term called grapevine. And the correct answer is informal communication. Okay, the correct answer is informal communication. Next, Birla Industrial. Okay, Birla Industrial and Technological Museum is located in the state. Birla Industrial and Technological Museum is located in the state. कौन से स्टेट में है बिरला इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल म्यूजियम? कम ऑन गाइस, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, बिहार या फिर कर्नाटका?
बिरला इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल म्यूजियम इज लोकेटेड, नाउ दिस इज मिसलेनियस जीके गाइस, ओके, ये मिसलेनियस जीके है, मिसलेनियस जीके, दिस इज मिसलेनियस जीके सर. वो पेलियोग्राफी क्या था? स्टडी ऑफ एंशियंट हिस्ट्री, स्टडी ऑफ एंशियंट हिस्ट्री. सो मोहिता ने कहा ए, मैक्स ने कहा ए, मेहर ने कहा ए, पुष्कर ने कहा बी, वेस्ट बंगाल. पुष्कर ने कहा बी, वेस्ट बंगाल. एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ए, महाराष्ट्र गाइस. द करेक्ट आंसर इज ए, महाराष्ट्र, बिरला इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल म्यूजियम, ए, महाराष्ट्र. नेक्स्ट क्वेश्चन, द लेंथ ऑफ द लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म इन इंडिया इज, द लेंथ ऑफ द लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म इन इंडिया इज, दिस वॉज पर्टिकुलरली द गोरखपुर रेलवे स्टेशन, ओके, द गोरखपुर रेलवे प्लेटफॉर्म. द गोरखपुर रेलवे प्लेटफॉर्म विच वॉज, ओके, विच वॉज द लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म इन इंडिया, बट इंडिया विल सून हैव वर्ल्ड्स लार्जेस्ट और वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म. इंडिया विल सून हैव वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म. मेहर ने कहा 4,432, मोहिता ने कहा डी, मोहिता ने कहा डी. बाकी के लोग, ऑल द रेस्ट ऑफ द पीपल, रेस्ट ऑफ द पीपल. सो गोरखपुर रेलवे स्टेशन इज नो मोर द लॉन्गेस्ट रेलवे स्टेशन इन इंडिया, ओके. हुबली, ओके, हुबली रेलवे स्टेशन, और हुबली का जो रेलवे स्टेशन है विच इज इन कर्नाटका, ओके, विच इज इन कर्नाटका, दैट विल बी द वर्ल्ड्स, ओके, दैट विल बी द वर्ल्ड्स, ओके, दैट विल बी द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म. इट विल बी ऑलमोस्ट 1,505 meters, ओके, 1,505 meters, दैट विल गो फॉर 9,337 feet, ओके, 9,337 feet, विच विल मेक इट द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म, ओके, हुबली रेलवे स्टेशन, ओके, हुबली रेलवे स्टेशन. सो दिस इज नो मोर, दिस क्वेश्चन इज नो मोर वैलिड फॉर अस, ये क्वेश्चन हमारे लिए वैलिड नहीं होता है. गोरखपुर रेलवे स्टेशन, ओके, 1,505. However, the construction of this railway station is expected to finish in Jan 2021. Okay, इसका जो construction है, okay, इसका जो construction है, when did this change from Gorakhpur to Hubli? In the month of November. In the month of November. However, the construction of this railway station is expected to finish in Jan 2021. तो CMAT तो उसके बाद ही है, okay, CMAT तो उसके बाद ही है. नाउ इफ द क्वेश्चन इज आस्ड इन झैट, ओके, झैट में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ऐसा एक क्वेश्चन आ सकता है. सो यू चेक दी ऑप्शंस, ओके, चेक दी ऑप्शंस. अगर गोरखपुर है तो गोरखपुर करो, अगर हुबली है तो हुबली करो. अगर गोरखपुर और हुबली दोनों भी है, ओके, देन यू शुड गो फॉर गोरखपुर, क्योंकि जैन एंड 2021 में इसका कंस्ट्रक्शन शुरू होने खत्म होने वाला है. बट इन TISS एंड इन CMAT, अगर हुबली है तो यू शुड डेफिनेटली गो फॉर हुबली, ओके, डेफिनेटली गो फॉर हुबली. नेक्स्ट, नाउ दिस इज ऑल्सो सुपरलेटिव गाइज, ओके, ये मिसलेनियस जीके है, दिस इज मिसलेनियस जीके, बट दिस इज सुपरलेटिव, ओके, ये सुपरलेटिव के कैटेगरी से पूछा गया हुआ क्वेश्चन है, सुपरलेटिव. नेक्स्ट, AMDMK, ओके, AMDMK इज पॉलिटिकल पार्टी, वॉट डज इट स्टैंड फॉर? AMDMK करुणा निधि ने जो शुरू की थी, AMDMK. सो वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ MDMK, सॉरी, AMDMK तो अलग है, ऑल इंडिया हो जाता है AI, बट वॉट इज MDMK, MDMK, वॉट इज MDMK, फुल फॉर्म ऑफ MDMK इज अ पॉलिटिकल पार्टी, वॉट डज इट स्टैंड फॉर, वॉट डज इट स्टैंड फॉर? इट स्टैंड फॉर मरु मलार्ची द्राविडा मुनेत्रम कजगम, ओके, इट
इट स्टैंड फॉर द्रविड़ा मुनेत्रम कजगम मिसलेनियस जीके, दिस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ मिसलेनियस जीके, ओके ये मिसलेनियस जीके का ही पार्ट है, मरुमलार्ची द्रविड़ा मुनेत्रा कजगम, ओके यस करेक्ट आंसर गाइस. नेक्स्ट, विच सिटी हाउसेज द हेडक्वार्टर्स ऑफ इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, द वर्ल्ड्स एटम फॉर पीस ऑर्गेनाइजेशन सेट अप इन 1957 विद द यूनाइटेड नेशंस फैमिली. अभी हम यस तन्वी, अभी हम 2019 भी करेंगे, अभी हम 2019 भी करेंगे. सो देयर आर 25 क्वेश्चंस इन सीमैट 2020 एंड 25 क्वेश्चंस इन सीमैट 2019. सर हाउ टू टैकल मिसलेनियस जीके, मिसलेनियस जीके को आपको जीके पढ़ना ही पड़ेगा. इफ यू हैव अ बुक तन्वी, आपके पास अगर बुक है, लूसेंट है या फिर अरिहंत है या फिर पियर्सन भी है, एट द लास्ट यू विल सी, ओके लास्ट में आपको सारा मिसलेनियस डेटा मिल जाएगा. यू विल फाइंड ऑल द मिसलेनियस जीके, सुपरलेटिव्स है, अलग अलग हेडक्वार्टर्स है, आपको सारा डेटा उस बुक में मिल जाएगा. वॉज डैम ईजी, यस यस 2019 कंपेरेटिवली वॉज वेरी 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 ईजी, बहुत ज्यादा ईजी था वो. द करेक्ट आंसर इज वियना फॉर दिस क्वेश्चन, ओके करेक्ट आंसर इज वियना फॉर दिस क्वेश्चन. मोहिता मेहर करेक्ट आंसर, ओके अरिहंत के पीछे मिल जाएगा, यू विल गेट इट ऑल एट द बैक ऑफ अरिहंत. द कंट्री विच इज ऑल्सो नोन एज पर्शिया इज, द कंट्री विच इज ऑल्सो नोन एज पर्शिया इज, द कंट्री विच इज ऑल्सो नोन एज पर्शिया इज, कम ऑन गाइस, द कंट्री विच इज ऑल्सो नोन एज पर्शिया इज, इट्स ईरान गाइज, ओके इट्स ईरान. यस मेहर एब्सोल्युटली करेक्ट, इट्स ईरान. ईरान टूडे वॉज नोन एज पर्शिया, ओके नोन एज पर्शिया. तो हिस्ट्री में हमने पर्शिया पढ़ाई की है, ओके मोहम्मद ऑफ गोरी, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद ऑफ गजनी, ये सारे लोगों को हमने जब पढ़ाई किया था तब मैंने बताया था अर्स्ट वाइल पर्शिया, अब्बासिद खलीफत, ओटोमन एंड ओटोमन खलीफत, ओके उमाइद खलीफत, इनके टाइम पर मैंने बताया था पर्शिया टुडे इज नोन एज ईरान, ओके टुडे इज नोन एज ईरान. नेक्स्ट, विच इज द ओल्डेस्ट वेदा, ओके विच इज द ओल्डेस्ट वेदा. सो देर आर फोर वेदास, हिंदू लिटरेरी टेक्स्ट में चार वेदास का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद एंड यजुर्वेद. विच इज द ओल्डेस्ट वेदा, सबसे पहला वाला जो वेद था वो सबसे ओल्डेस्ट वेदा था, दैट वॉज ऋग्वेद, ओके ऋग्वेद. द टाइम लाइन गोज फ्रॉम समवेयर अराउंड 1500, ओके 1500 टू 1200 बीसी, ओके 1500 टू 1200 बीसी का कंपाइलेशन है ऐसा माना जाता है ऋग्वेदा. एब्सोल्युटली करेक्ट, ओके एब्सोल्युटली करेक्ट. नेक्स्ट, हु इज द ओनली बैट्समैन, हु इज द ओनली बैट्समैन टू स्कोर 5 सेंचुरीज इन अ सिंगल एडिशन ऑफ आईसीसी वर्ल्ड कप, हु इज द ओनली बैट्समैन टू स्कोर 5 सेंचुरीज इन अ सिंगल एडिशन ऑफ आईसीसी वर्ल्ड कप. Who is the only batsman to score 5 centuries in a single edition of ICC World Cup? And A is the correct answer guys. Okay, A is the correct answer. A is the correct answer. So sports section. Okay, this question is asked from the sports section. Okay, sports section par aapko answer mil jayega. And A is the correct answer. Rohit Sharma. Absolutely correct. Absolutely correct. Next. To which field? Okay, to which field of literature is the Booker's Prize awarded every year? So, ye books and authors. Okay, books and authors. Books and authors ka static part hai. Books and authors ka static part hai. To Meher, आपने मुझे लास्ट क्लास में क्वेश्चन पूछा था सर कि बुक्स एंड ऑथर्स का एक साल का ही आता है ना, सो पर्टिकुलरली ऐसे स्टैटिक क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं बुक्स एंड ऑथर्स में, ओके बुक्स एंड ऑथर्स में ऐसा स्टैटिक जीके भी पूछा जाता है. सो टू विच फील्ड लिटरेचर इज द बुकर्स अवार्डेड एवरी ईयर, एंड द करेक्ट आंसर इज फिक्शन,
ओके, द करेक्ट आंसर इज फिक्शन, बुक्स एंड ऑथर्स स्टैटिक पार्ट. ओके, बुक्स एंड ऑथर्स स्टैटिक पार्ट. द नेक्स्ट क्वेश्चन, द बैंक विच मर्ज विथ कैपिटल फर्स्ट वॉज. सर ये TISS में भी आया था आई गेस. नो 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 नो, TISS में नहीं पूछा था वो. TISS में दिस वॉज आस्ट कि कौन से फोटोग्राफर ऑफ द ईयर, फोटोग्राफर ऑफ द ईयर का उसमें आया था. एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज IDFC. ओके, करेक्ट आंसर इज IDFC. IDFC इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. यस, नेक्स्ट, विच सिटी, ओके विच सिटी इज नोन फॉर इट्स चिकन एम्ब्रॉयडरी. ओके, विच सिटी इज नोन एज इट्स चिकन एम्ब्रॉयडरी. सूरत, पुणे, इंदौर, लखनऊ. सूरत, पुणे, इंदौर, लखनऊ. विच सिटी इज नोन फॉर इट्स चिकन एम्ब्रॉयडरी. चिकन एम्ब्रॉयडरी गाइज, दिस सिटी इज वेरी फेमस फॉर दिस काइंड ऑफ एम्ब्रॉयडरी. सागर ने कहा डी, जॉन्टी ने कहा डी, मैक्स ने ए, मेहर ने सी, तन्वी ने सी और डी कहा. एंड जॉन्टी ने कहा लखनऊ, मोहिता डी, कविता ए. एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज लखनऊ गाइस. ओके, लखनऊ इज फेमस फॉर चिकन एम्ब्रॉयडरी. ओके, चिकन एम्ब्रॉयडरी. नेक्स्ट, डैश इज गेन्ड. ओके, डैश इज गेन्ड व्हेन अ बुलेट इज फायर्ड अपवर्ड्स वर्टिकली. व्हाट इज गेन्ड व्हेन अ बुलेट इज फायर्ड अपवर्ड्स वर्टिकली. डैश इज गेन्ड व्हेन अ बुलेट इज फायर्ड अपवर्ड्स वर्टिकली. सिनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, एनर्जी या फिर पोटेंशियल एनर्जी. डैश इज गेन्ड व्हेन अ बुलेट इज फायर्ड अपवर्ड्स वर्टिकली. एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, ओके करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज पोटेंशियल एनर्जी. ओके, पोटेंशियल एनर्जी. ओके, मोहिता एंड एवरीबडी एल्स, काइनेटिक एनर्जी इज पर्टिकुलरली व्हेन इट इज फायर्ड, जब काइनेटिक एनर्जी होता है. बट व्हेन द बुलेट गोज अप द काइनेटिक एनर्जी ड्रॉप्स एंड इट गेन्स पोटेंशियल एनर्जी. ओके, जैसे वो ऊपर जाता है पोटेंशियल एनर्जी गेन करता है. सो द करेक्ट आंसर, सीमेंट इज एब्सोल्युटली अनप्रेडिक्टेबल. एब्सोल्युटली अनप्रेडिक्टेबल तन्वी, देर इज नो क्या कहते हैं स्ट्रक्चर, देर इज नो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर फॉर सीमेंट. कैन बी आस्क फ्रॉम एनी डोमेन, कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एनी डोमेन, पर्टिकुलरली फ्रॉम मिसलिनियस टाइप के ज्यादा है, मिसलिनियस जी के ज्यादा है. सो द करेक्ट आंसर हियर इज पोटेंशियल एनर्जी. नेक्स्ट, द फेमस हिल स्टेशन कोडाईकनाल इज इन. द फेमस हिल स्टेशन कोडाईकनाल इज इन. गाइज, वी विल बी डूइंग टिस्नेट पेपर एनालिसिस. ओके, टिस्नेट का पेपर एनालिसिस करेंगे हम लोग, 2019 का, 2018 का एंड 2017 का. ओके, 2019, 18 एंड 17. सर रिकॉल में होगा वो तो. हाँ, बट एट वन काइनेटिक एनर्जी जॉन्टी पर्टिकुलरली जब ऊपर जाएगा वो ड्रॉप ही होते रहेगा. सो व्हाट इज गेनिंग इन दैट पर्टिकुलर पर्टिकुलर प्रोसेस में, क्या गेन कर रहा है वो? पोटेंशियल एनर्जी गेन कर रहा है, राइट? पोटेंशियल एनर्जी गाइज. सो द फेमस हिल स्टेशन कोडाईकनाल इज इन, सी अपवर्ड वर्टिकली अपवर्ड शूट किया है. इमेजिन करो अपवर्ड शूट किया है तो क्या हो रहा है. एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस इज पलनी हिल्स. ओके, द करेक्ट आंसर फॉर दिस इज पलनी हिल्स. नेक्स्ट, व्हाट स्ट्रेट डिवाइड्स मोरक्को एंड स्पेन. व्हाट स्ट्रेट डिवाइड्स मोरक्को एंड स्पेन. मोरक्को एंड स्पेन को क्या डिवाइड करता है? व्हाट स्ट्रेट डिवाइड्स मोरक्को एंड स्पेन.
स्ट्रेट ऑफ मलक्का, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, स्ट्रेट ऑफ बॉस्पोरस या फिर स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्तार? एंड स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्तार, ओके, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्तार इज द करेक्ट आंसर, ओके, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्तार इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, हु वॉन द मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया टाइटल 2019? Who won the Miss Universe Australia title in 2019? 2019 पर ऑस्ट्रेलिया टाइटल किसने जीता था? Who won the Miss Universe Australia title 2019? And the correct answer for this question is प्रिया सेराव. Okay, प्रिया सेराव is the correct answer for this question. प्रिया सराव, 2019 मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया वॉज वॉन बाय प्रिया सराव. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. द लॉन्गेस्ट सर्कल विच कैन बी ड्रॉन ऑन द अर्थ सरफेस पासिस थ्रू. द लॉन्गेस्ट सर्कल विच कैन बी ड्रॉन ऑन द सर्कल सरफेस पासिस थ्रू. यस पुष्कर, प्रिया सराव वॉज द करेक्ट आंसर. Now this is the longest circle which can be drawn on the earth's surface passes through. Come on guys. Yes, Tanvi, absolutely correct answer, absolutely correct answer. Tanvi, Max, Jonty, Kavita, Pushkar gave correct answer. इक्वेटर. ओके, इक्वेटर, बिकॉज इक्वेटर इज द इमेजिनरी लाइन विच डिवाइड्स इन द वर्ल्ड इंटू टू इक्वल पार्ट्स. तो लॉन्गेस्ट सर्कल जो है हम इक्वेटर पे ही कर सकते हैं, 0 डिग्रीज. ओके, इक्वेटर इज 0 डिग्रीज. चलो नेक्स्ट. द सियामीज, ओके, सियामीज फाइटिंग फिश इज द नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ विच कंट्री? सियामीज फाइटिंग फिश इज द नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ विच कंट्री? सियामीज फाइटिंग फिश इज द नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ विच कंट्री? एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज थाईलैंड. ओके, थाईलैंड इज द करेक्ट आंसर. सो गाइज, यहां पर हम सीमैट 2020, ओके, सीमैट 2020 का पेपर खत्म करते हैं. यू सी, मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन दैट वर आस्ड आर फ्रॉम मिसलेनियस पार्ट. ओके, मिसलेनियस जीके से पूछे गए हैं. सुपरलेटिव्स है, फिर उसमें बुक्स है, स्टैटिक पार्ट है. नो स्टैटिक क्वेश्चन फ्रॉम पॉलिटी, हिस्ट्री. हिस्ट्री से एक क्वेश्चन पूछा गया था, ज्योग्राफी से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है. तो मिसलेनियस जीके है पूरा का पूरा सीमैट 2020. ओके, नाउ लेट्स गो अहेड, नाउ लेट्स गो अहेड एंड सी. यस यस, पुष्कर एंड कविता, करेक्ट आंसर्स, करेक्ट आंसर्स. नाउ लेट्स गो अहेड एंड सी व्हाट इज सी सीमैट 2019 पेपर लाइक. ओके, सीमैट 2019 का पेपर क्या है हम देखते हैं. ओके, सीमैट 2019, सो दिस इज सी वी हैव डन सीमैट 2020. नाउ लेट्स सी सीमैट 2019. ओके, सीमैट 2019 हम लोग देखते हैं क्या होता है. व्हाट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड देयर. सबसे पहले, द न्यू इंस्टीट्यूशन दैट इज नाउ प्लेइंग द रोल अकिन टू अर्स्ट वाइल प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया इज. प्लानिंग कमीशन को किसने रिप्लेस किया है? हु रिप्लेस द प्लानिंग कमीशन? हु रिप्लेस द प्लानिंग कमीशन? स्वच्छ भारत मिशन, स्ट्रेटेजी पॉलिसी ग्रुप, नीति आयोग या नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल? एंड द करेक्ट आंसर, थैंक यू सर, आई हैव एनालाइज 2019. सी यू, बाय, टेक केयर. तन्वी, सी यू इन द इवनिंग क्लास टूडे. डेली जीके अपडेट्स, ओके, डेली जीके अपडेट्स एट 7 PM. ओके, डेली जीके अपडेट एट 7 PM. नीति आयोग, यस, नीति आयोग इज द करेक्ट आंसर. नीति आयोग इज द करेक्ट आंसर. रिप्लेस द प्लानिंग कमीशन इन 2014, 2014 में रिप्लेस किया. नेक्स्ट, द
द मेजर नेशन दैट अनाउंस द विड्रॉल फ्रॉम पेरिस पेरिस क्लाइमेट चेंज अकॉर्ड इन 2017 वॉज। पेरिस क्लाइमेट चेंज कौन छोड़ के गया? हु लेफ्ट द पेरिस क्लाइमेट चेंज? पेरिस ट्रीटी जिसे कहते हैं पॉपुलरली, पेरिस ट्रीटी 2015। यस तन्वी, पेरिस ट्रीटी वॉज लेफ्ट बाय मेहर। एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर, मेहर मोहिता दोनों ने भी सही आंसर दिया है। ऑल गेव करेक्ट आंसर्स। अनीशा ने भी कहा बी करेक्ट आंसर। मोहिता ने भी कहा बी, जो आंसर की थी ना उसमें स्ट्रैटेजिक पॉलिसी था आंसर। नहीं, द करेक्ट आंसर इज नीति आयोग। तन्वी, नीति आयोग इज द करेक्ट आंसर, स्ट्रैटेजिक पॉलिसी नहीं। एंड यस, ऑल द पीपल हु गेव आंसर ऑप्शन बी, यस तन्वी, नीति आयोग ही होना चाहिए। सो द आंसर की वुड बी रॉन्ग, आंसर की वुड बी रॉन्ग। सो बी इज द करेक्ट आंसर गाइज। साइटिंग दैट इंडिया एंड चाइना आर गेटिंग अनड्यू एडवांटेज ऑफ द ट्रीटी वी आर लीविंग, डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट मोड ऑफ ऑनलाइन मनी ट्रांसफर इन इंडिया थ्रू ऑनलाइन बैंकिंग, ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू? IFSC फुल फॉर्म, इंडियन फाइनेंशियल, ओके, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। देन नेक्स्ट, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर NEFT, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। देन IMPS, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, RTGS, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। एंड करेक्ट आंसर इज IFSC फॉर दिस, ओके, करेक्ट आंसर इज IFSC। नेक्स्ट, द फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम, द फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया वॉज लेड बाय, द फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया वॉज लेड बाय, द फाउंडेशन। NEFT इज द रॉन्ग आंसर बालाजी। द फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया वॉज लेड बाय मैक्यूलेज मिनट्स, ओके, मैक्यूलेज मिनट्स ऑफ 1835। करेक्ट आंसर दे आर कविता एंड मोहिता, करेक्ट आंसर, मैक्यूलेज मिनट्स ऑफ 1835। नेक्स्ट, करेक्ट करेक्ट, हु अमंग द फॉलोइंग, हु अमंग द फॉलोइंग हेड्स GST काउंसिल इन इंडिया, हु अमंग द फॉलोइंग हेड्स GST काउंसिल इन इंडिया? GST काउंसिल कौन हेड करता है? हु अमंग द फॉलोइंग हेड्स GST काउंसिल इन इंडिया? हु अमंग द फॉलोइंग हेड्स GST काउंसिल इन इंडिया? कम ऑन गाइस। एंड मेहर, मेहर जॉन्टी बालाजी ने सही आंसर दिया, द फाइनेंस मिनिस्टर, ओके, द फाइनेंस मिनिस्टर हैज द GST काउंसिल इन इंडिया। करेक्ट आंसर गाइस, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एस्टैब्लिशिंग एंड मेंटेनिंग अस्टाउंड एंड एफिशिएंट अकाउंटिंग एंड फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सिस्टम इन इंडिया इज वेस्टेड इन द हैंड्स ऑफ अकाउंटिंग एंड ऑडिट, कौन करता है अकाउंटिंग एंड ऑडिट? अकाउंटिंग एंड ऑडिट ऑफ द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट अकाउंट्स,
अकाउंटिंग एंड ऑडिट्स ऑफ द गवर्नमेंट अकाउंट्स, हु डज इट? अभिषेक, राघवेंद्र? द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एस्टैब्लिशिंग एंड मेंटेनिंग अस्टॉन्ड एंड एफिशिएंट अकाउंटिंग एंड फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सिस्टम इन इंडिया इज वेस्टेड इन द हैंड्स ऑफ? कॉम्प्ट्रोलर एंड कॉम्प्ट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, जिसे हम कैग कहते हैं, ओके, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जीसी मुर्मू, ओके, जीसी मुर्मू इज द करंट कैग, जीसी मुर्मू इज द करंट कैग, यस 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 मेहर, द कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, करेक्ट. नेक्स्ट, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग ओशन करंट्स. ओशन करंट्स को कौन कंट्रोल, व्हाट इज ट्रू? द हीटिंग, द हीट फिशिंग ग्राउंड्स ऑफ द वर्ल्ड एग्जिस्ट मेनली इन द मिक्सिंग जोन्स ऑफ वार्म एंड ओल्ड कोल्ड ओशन करंट्स. द फिशिंग ग्राउंड्स ऑफ द वर्ल्ड एग्जिस्ट मेनली इन द मिक्सिंग जोन्स ऑफ वार्म एंड ओल्ड ओशन करंट्स एंड ग्रेविटी इज वन ऑफ द फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग ओशन करंट्स. आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट. ओनली वन, बोथ वन एंड टू, टू ओनली, बोथ वन एंड टू आर करेक्ट. कौन से स्टेटमेंट इन दोनों में से सही है? कौन से स्टेटमेंट इन दोनों में से सही है? एंड द करेक्ट आंसर, ओके, द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बी, बोथ वन एंड टू दोनों भी करेक्ट है. मिक्सिंग जोन्स ऑफ वार्म एंड ओशन करंट इज ऑल्सो करेक्ट एंड ग्रेविटी ऑल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट फैक्टर इन इंफ्लुएंसिंग ओशन करंट्स. ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट, द टर्म डबल फॉल्ट इज एसोसिएटेड विथ? द टर्म डबल फॉल्ट, द टर्म डबल फॉल्ट इज एसोसिएटेड विथ? The term double fault is associated with come on guys, the term double fault is associated with tennis, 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 tennis. Jonty, Abhishek, Kavita, Mohita, सब लोग कह रहे हैं डी एंड डी इज द करेक्ट आंसर. टेनिस, ओके, टेनिस इज द करेक्ट आंसर. एक बार रॉन्ग सर्विस इज फॉल्ट, सेकेंड टाइम रॉन्ग सर्विस इज डबल फॉल्ट. देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज द क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इन इंडिया? विच ऑफ द फॉलोइंग इज द क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इन इंडिया? विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इन इंडिया? Which of the following is a credit rating agency? And the correct answer is B guys, CARE rating agency. Okay, credit. Credit Analysis and Research Limited. Credit Analysis and Research Limited. SEBI is the regulator. Okay, SEBI is the regulator for all the credit agencies. It's the regulator. But B is the correct answer here. Next, the first Indian company to reach $100 billion market capitalization is the first Indian company to reach $100 billion market capitalization is. And research, yes, the first Indian IT company to reach $100 billion market capitalization is Wipro, TCS, Reliance, Infosys. Wipro, TCS, Reliance, Infosys.
गाइज चेक आउट द क्वेश्चन, चेक आउट द क्वेश्चन। द फर्स्ट इंडियन कंपनी पूछा है, द फर्स्ट इंडियन कंपनी टू रीच 100 बिलियन, ओके 100 बिलियन डॉलर मार्केट कैपिटलाइजेशन इज टीसीएस गाइज, इट्स टीसीएस। टीसीएस इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, टीसीएस करेक्ट है, नॉट रिलायंस, नॉट रिलायंस, टीसीएस इज द करेक्ट आंसर, 1 ट्रिलियन। नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग इज नॉट कन्फर्ड भारत रत्न, इनमें से भारत रत्न किसे नहीं दिया गया है, हु हैज बीन नॉट कन्फर्म्ड, हु हैज बीन नॉट कन्फर्ड भारत रत्न, नेल्सन मंडेला, सचिन तेंदुलकर, अटल बिहारी वाजपेयी जी एंड कपिल देव, इनमें से भारत रत्न किसे नहीं दिया गया है, ओके नॉट कन्फर्ड, नॉट कन्फर्ड, हा नॉट कन्फर्ड। जॉन्टी ने कहा डी, अभिषेक ने डी, मेहर ने ए, पुष्कर ने कहा डी, पुष्कर ने कहा डी, एंड डी इज द करेक्ट आंसर, कपिल देव को नहीं मिला है। नेल्सन मंडेला हैज गॉट इट, सचिन तेंदुलकर हैज गॉट इट, अटल बिहारी वाजपेयी हैज गॉट इट, ओके। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग वेव्स रेज आर यूज इन कॉमन टीवी रिमोट कंट्रोल्स, विच ऑफ द फॉलोइंग वेव्स रेज आर यूज इन कॉमन टीवी रिमोट कंट्रोल्स, कॉमन टीवी रिमोट कंट्रोल किसमें यूज, कौन से टाइप्स ऑफ रेज यूज किए जाते हैं, व्हाट टाइप्स ऑफ सिग्नल्स, व्हाट टाइप्स ऑफ सिग्नल्स आर यूज, व्हाट टाइप ऑफ सिग्नल्स आर यूज्ड, एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज अभिषेक मोहिता ने सही आंसर दिया है, इंफ्रारेड, ओके इंफ्रारेड इज द करेक्ट आंसर, इंफ्रारेड। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज इज नॉट अ मेंबर ऑफ द सार्क, नॉट पूछा है या नॉट अ मेंबर ऑफ द सार्क, यस विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज इज नॉट अ मेंबर ऑफ द सार्क, अफगानिस्तान, भूटान, मालदीव्स, म्यांमार, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ मेंबर ऑफ द सार्क, नयन ने कहा ए, कविता ने कहा ए, अभिषेक ने कहा ए, मोहिता ने कहा ए, मेहर ने कहा ए, जॉन्टी ने कहा मालदीव्स, पुष्कर ने कहा ए, म्यांमार इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन गार्स, म्यांमार इज नॉट अ पार्ट ऑफ सार्क, ओके इट्स नॉट अ पार्ट ऑफ सार्क, अफगानिस्तान इज, ओके अफगानिस्तान इज अ पार्ट ऑफ सार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु अमंग द फॉलोइंग इज नॉट, ओके हु ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एसोसिएटेड विद बिलियर्ड्स इन इंडिया, हु अमंग द फॉलोइंग इज नॉट एसोसिएटेड विद बिलियर्ड्स इन इंडिया, बिलियर्ड्स, बिलियर्ड्स इज अ गेम, ओके स्नूकर पूल टाइप, सो हु अमंग द फॉलोइंग इज नॉट एसोसिएटेड विद, अगेन नॉट पूछा है गाइज, ओके नॉट पूछा है, नॉट एसोसिएटेड विद बिलियर्ड्स इन इंडिया, सुभाष अग्रवाल, मिहिर सेन, अशोक सांदिलिया, मनोज कुमार, ये कितना मिसलेनियस क्वेश्चन है, देखो गाइज कितना मिसलेनियस क्वेश्चन है ये, सच अ मिसलेनियस क्वेश्चन, स्नूकर एक तो सबसे पहले है बिलियर्ड्स, ओके एक सबसे पहले एक तो बिलियर्ड्स, अनकॉमन स्पोर्ट, ओके इट्स अ वेरी अनकॉमन स्पोर्ट्स ना, उसमें भी वी हैव ओनली हर्ड वेरी टिपिकल नेम्स, ओके पंकज अडवाणी का नाम हमने सिर्फ सुना होता है, ओके बिकॉज ही विंस इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स फॉर इंडिया, पंकज अडवाणी, ये बाकी के नाम हमने कभी सुने ही नहीं होते हैं, वी हैव नेवर हर्ड अबाउट दिस नेम्स, एक तो बिलियर्ड्स अनकॉमन स्पोर्ट है, सो वी डोंट नो मच अबाउट दिस, इसके बारे में हमें पता नहीं होता है, ओके कभी कितना भी पढ़े नहीं आएगा।
यू नेवर नो, सीमैट कैन गिव यू दैट शॉक, बट द रियल द करेक्ट आंसर हियर इज मिहिर सेन. ओके, मिहिर सेन इज एक्चुअली अ स्विमर, वो एक स्विमर है, ही इज अ स्विमर. सर किसी का नाम नहीं सुना. एग्जैक्टली दैट इज व्हाट आई एम सेइंग जॉन्टी, मैं वही कह रहा हूं. एक तो बिलियर्ड्स इज द अनकॉमन स्पोर्ट, ज्यादा से ज्यादा हमें क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, कबड्डी, इसके बारे में ज्यादा पता होता है, बिलियर्ड्स के बारे में नहीं. सो यू कैन सी ये कितना रैंडम क्वेश्चन पूछा है जीमैट ने. सो फॉर जीमैट यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड विद वेरी गुड विद मिसलिनियस जीके. मिसलिनियस जीके आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा सीमैट के जीके में, अगर अच्छा स्कोर करना है तो. द ट्रेन एक्सीडेंट दैट किल्ड 61 पीपल वॉचिंग दशहरा सेलिब्रेशन इन 2018 हैपेंड एट विच प्लेस. ट्रेन एक्सीडेंट कौन से इसमें हुआ था? द ट्रेन एक्सीडेंट दैट किल्ड 61 पीपल वॉचिंग दशहरा सेलिब्रेशन इन 2018 हैपेंड एट विच प्लेस? चेन्नई, अमृतसर, बैंगलोर, पटियाला. द ट्रेन एक्सीडेंट, नयन ने कहा बी, आर्यन ने कहा डी, मेहर ने कहा डी, किरण डी, नयन बी, मोहिता डी. एंड द करेक्ट आंसर, ओके, द करेक्ट आंसर इज अमृतसर गाइस. द करेक्ट आंसर इज अमृतसर. अमृतसर में ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ था, जो लोग दशहरा में रावण का दहन देख रहे थे, एंड अनफॉर्चुनेटली द ट्रेन रैन ओवर. द इंसिडेंट टुक प्लेस इन अमृतसर. ओके, वो अमृतसर में हुआ था. नेक्स्ट, द चाहबार पोर्ट. ओके, द चाहबार पोर्ट बींग डेवलप्ड बाई इंडिया टू गेन एक्सेस टू सेंट्रल एशिया इज लोकेटेड इन विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज? चाहबार पोर्ट कौन से देश, कौन से इसमें है? चाहबार पोर्ट कौन से देश में है? गाइज मंडे से, ओके, मंडे से मैं मेरा कोर्स शुरू कर रहा हूँ ऑन यूट्यूब. यूट्यूब पर मैं डायनामिक जीके कोर्स शुरू कर रहा हूँ फॉर ऑल वुमेन्स. डायनामिक जीके, द फर्स्ट सेशन विल बी अवार्ड्स एंड रिकग्निशन. ओके, द फर्स्ट सेशन विल बी अवार्ड्स एंड रिकग्निशन. अवार्ड्स एंड रिकग्निशन होगा पहला सेशन, अलॉन्ग विथ प्रैक्टिस क्वेश्चंस. अलॉन्ग विथ प्रैक्टिस क्वेश्चंस, तो एवरीबडी प्लीज बी देयर. मंडे से शुरू कर रहा हूं मैं, स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे 11 AM. ओके, स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे 11 AM. सर आई एम वीक इन मैथ्स, इज इट ओके इफ आई डू ओनली अरिथमेटिक फॉर सीमैट? हाय अंकित, गुड आफ्टरनून, वेलकम टू द क्लास. अंकित, आई एम नॉट अ क्वांटिटेटिव फैमिली, आई एम नॉट अ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड फैकल्टी, सो आई एम नॉट द राइट पर्सन टू आंसर योर क्वेरी. यू कैन आस्क रौनक सर, प्रतीक अंबास्ता सर, अमित सुराना सर एंड आशीष सर. ओके, इन चारों में से आप किसी को भी पूछ सकते हो, दे विल बी एबल टू एड्रेस योर क्वेरी इन अ बेटर वे, अच्छे से वो आपको बता पाएंगे. एक साल पुरानी, 1 ईयर्स, 1 ईयर्स, एक साल पुरानी तो पूछ सकती है पुष्कर, एक साल की पूछी जाएगी. यू शुड बी इक्विप्ड विद एटलीस्ट 1 ईयर. द करेक्ट आंसर इज ईरान गाइस, द करेक्ट आंसर इज ईरान. नेक्स्ट, अ पर्सन बिहाइंड अ वंडरफुल कंसेप्ट ऑफ वन महोत्सव. चलो गाइस, लास्ट 6 क्वेश्चंस आर, 7 क्वेश्चंस आर रिमेनिंग, जल्दी से खत्म करते हैं. द पर्सन बिहाइंड अ वंडरफुल कंसेप्ट ऑफ वन महोत्सव, ऑफ वन महोत्सव इस के एम मुंशी. ओके, के एम मुंशी, पॉलिटी रिलेटेड क्वेश्चन है ये, पॉलिटी रिलेटेड क्वेश्चन. वन महोत्सव, के एम मुंशी इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग हीटिंग एंड कूलिंग ऑफ एटमॉस्फियर. ओके, हीटिंग एंड कूलिंग ऑफ एटमॉस्फियर, क्वेश्चन नंबर 19 गाइस, क्वेश्चन नंबर 19. कन्वेक्शन इज इंपॉर्टेंट इन हीटिंग द लोअर एरिया, लोअर लेयर्स ऑफ द एटमोसफियर. द कन्वेंशन ट्रांसफर्ड ऑफ एनर्जी इज कन्फाइंड ओनली टू द ट्रोपोस्फियर. द आई ओ ओ इज द आउटकम ऑफ एडवेक्शन प्रोसेस. आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट्स. ओके, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट. ऑल 1, 2, 3 आर करेक्ट, 2 एंड 3 ओनली. 1, 2, 3 एंड ऑल 1, 2, 3 आर इनकरेक्ट एंड 1 एंड 2.
अब ये भी देखो गाइस, ओके ये भी देखो, ये कितना रैंडम क्वेश्चन है। दिस इज सच अ रैंडम क्वेश्चन फ्रॉम एनवायरमेंट। ओके, एनवायरमेंट से कितना रैंडम क्वेश्चन पूछा गया है। हम एनवायरमेंट के रिलेटेड ज्यादातर क्या पढ़ते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फियर उतना ही पढ़ते हैं हम लोग। ओके, उतना ही पढ़ते हैं। सो इट्स अ वेरी वेरी रैंडम क्वेश्चन फ्रॉम एनवायरमेंट। सो सीमा एक्ट इज वेरी अनप्रिडिक्टेबल गाइज, बहुत अनप्रिडिक्टेबल है। आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा इसके लिए। ओके, अनप्रिडिक्टेबल एंड द करेक्ट आंसर इज आंसर ऑप्शन बी फॉर दिस। ओके, सिर्फ बी करेक्ट है। बहुत डीप है, यस जॉन्टी। टू एंड थ्री इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, इंडिया एंड विच कंट्री हैव अग्रीड टू अंडरटेक द इंडस वाटर ट्रीटी इन द इंडस बेसिन ऑन बोथ साइड्स टू रिजोल्व इश्यूज ऑन द वेरियस हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। सो इंडस वाटर ट्रीटी, ओके इंडस वाटर ट्रीटी जो 1960, ओके जो 1960 1960 में ये हुई थी, की गई थी 9 चाइना के साथ। कैसे हो सकता है गाइस, इंडस वाटर चाइना के साथ, चाइना के तरफ जाता ही नहीं है। जॉन्टी, मोहिता, मिस्टर सिंह एंड मेहर ऑल गिव करेक्ट आंसर। पाकिस्तान इज द करेक्ट आंसर गाइस, पाकिस्तान इज द करेक्ट आंसर। यस, नेक्स्ट, वेयर इज द वर्ल्ड्स हाईएस्ट अल्टीट्यूड पोस्ट ऑफिस लोकेटेड। वेयर इज द वर्ल्ड्स हाइएस्ट अल्टीट्यूड पोस्ट ऑफिस लोकेटेड। वेयर इज द वर्ल्ड्स हाइएस्ट अल्टीट्यूड पोस्ट ऑफिस लोकेटेड, न्यू हैम्पशायर, पोर्ट लॉकरॉय, बर्न या फिर सिक्किम। चलो लास्ट 4 क्वेश्चन गाइस, 4 क्वेश्चन बचे हैं आखिरी के, लास्ट 4 क्वेश्चन, लास्ट 4 क्वेश्चंस। एंड द करेक्ट आंसर, द करेक्ट आंसर इज सिक्किम। ओके, हिक्किम पोस्ट ऑफिस, हिक्किम पोस्ट ऑफिस। ओके, हिक्किम पोस्ट ऑफिस इज द हाईएस्ट अल्टीट्यूड पोस्ट ऑफिस। नेक्स्ट, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एनपीसीआई, एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या है, एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या है, एनपीसीआई, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एनपीसीआई। यस गाइस, करेक्ट, नेशनल पेमेंट। ओके, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, करेक्ट आंसर, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। नेक्स्ट, डिबेंचर होल्डर्स ऑफ अ कंपनी आर, डिबेंचर होल्डर्स ऑफ अ कंपनी आर, कॉमर्स क्वेश्चन है ये, दिस इज अ कॉमर्स क्वेश्चन, कॉमर्स रिलेटेड क्वेश्चन, अकाउंटिंग्स, दिस इज कंपनी एक्ट एक्चुअली। डिबेंचर होल्डर्स ऑफ अ कंपनी आर, क्रेडिटर्स इज द करेक्ट आंसर हियर। ओके, क्रेडिटर्स इज द करेक्ट आंसर, क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स, यस मिस्टर सिंह, करेक्ट आंसर, क्रेडिटर्स इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, द सी आर आर इन बैंकिंग परलैंस मीन्स द फॉलोइंग, द सी आर आर इन बैंकिंग परलैंस मीन्स द फॉलोइंग, द सी आर आर इन बैंकिंग परलैंस मीन्स द फॉलोइंग, कॉर्पोरेट रिजर्व रेशियो, करंट रिजर्व रेशियो, कैश रिजर्व रेशियो एंड कस्टम रिजर्व रेशियो। मिस्टर सिंह ने, अभिषेक ने भी सही आंसर दिया है, मोहिता ने भी सही आंसर दिया, काजल ने भी सही आंसर दिया।
And the correct answer is C, guys. Cash reserve ratio. Okay, cash reserve ratio is the correct answer. Last question for the day, guys. Last question for the day. Which country has secured number one spot in the latest FIFA World Ranking released on October 2020? Now, this question is absolutely invalid for us. 2020 का मुझे बताओ. 2020, 2020 FIFA ratings. Okay, 2020 FIFA World Ranking. Which is the top country in the world? FIFA World Ranking में टॉप पोजीशन पर कौन है? Who is there on the top position? FIFA rank World Ranking 2020 में टॉप पोजीशन पर कौन है? Forget about this question, guys. ये क्वेश्चन छोड़ दो. This is invalid question. This is 2018 question. This is 2018 question. ये हमारे लिए नहीं है. Okay. So 2020 world FIFA world ranking, which is the country with highest rank? Yes, Mr. Singh, can you answer? Or however, I'll make it a little easy for you. I will make it a little easy for you. India का रैंक क्या है? What is India's rank? What is India's rank? According to FIFA World Ranking, according to FIFA World Ranking, इंडिया का रैंक क्या है? इंडिया का रैंक इंडियाज रैंक इंडियाज रैंक अच्छा, नॉट अ प्रॉब्लम मिस्टर सिंह. 104. ओके, इंडियाज रैंक इन द लेटेस्ट फीफा वर्ल्ड रैंकिंग इज 104. ओके, 104 इज द करेक्ट आंसर. ओके, 104 इज द करेक्ट आंसर. सो गाइज, कंप्राइजिंग ऑफ टू पेपर्स, 2020 एंड 2019. ओके, 2018 और 2019 का जब पेपर हम देखते हैं, मेजरली मिसलेनियस जीके. ओके, मेजरली मिसलेनियस जीके इज आस्ट, मेजरली मिसलिनियस जीके पूछा गया है. तो यू शुड बी वेल इक्विप्ड विथ करंट अफेयर्स. ओके, करंट हैपनिंग्स एंड मिसलिनियस जीके. स्टैटिक जीके बहुत कम पूछा गया है सीमैट के पेपर्स में. ओके, सीमैट के पेपर्स में करंट क्वेश्चन ज्यादा पूछे हैं, स्टैटिक जीके बहुत कम पूछा है. सो यू शुड बी पर्टिकुलरली इक्विप्ड. ओके, यू शुड बी इक्विप्ड विथ करंट अफेयर्स, ऑल द हॉटशॉट न्यूज ऑफ द ईयर एंड मिसलिनियस जीके. ओके, एंड मिसलिनियस जीके. सो दैट इज ऑल फ्रॉम माई साइड फॉर टूडे गाइज. आई होप यू गाइज हैव एंजॉयड द सेशन. इफ यू हैव, प्लीज डू नॉट फर्गेट टू हिट द लाइक बटन. ओके, लाइक बटन को जरूर प्रेस करना गाइज, अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो. एवरी थर्सडे आई टेल यू गाइज, एवरी थर्सडे 1 PM, हर थर्सडे को 1 बजे हम सीमैट. ओके, सीमैट के जीके के लिए प्रिपेयर करेंगे, सीमैट जीके के लिए प्रिपेयर करेंगे एवरी थर्सडे 1 PM. एंड एवरी डे 11 PM नॉर्मली तो मेरा जीके सेक्शन होगा ही होगा. ओके, यू विल हैव माय जीके सेशंस फॉर ऑल द ओमेट्स. ओके, ऑल द ओमेट्स एवरी डे एट 11 AM. ओके, मैं मंडे से नया डायनामिक जीके का कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ. सो आई वांट ऑल ऑफ यू टू नॉट मिस दैट कोर्स. ओके, वो कोर्स बिल्कुल मिस नहीं करना है. द टॉपिक फॉर दैट इज अवार्ड्स एंड रिकग्निशन. ओके, अवार्ड्स एंड रिकग्निशन. एंड गाइज, इफ यू हैव मिस्ड इंडियन पॉलिटी, अगर आपने इंडियन पॉलिटी डिसनेट के लिए इंडियन पॉलिटी के मेरे सेशंस मिस किए होंगे, तो फिर स्पेशल क्लास. ओके, स्पेशल क्लास में कल मैराथन सेशन हो रहा है 5 घंटे का. 5 आवर्स इंडियन पॉलिटी क्लास. ओके, 5 आवर्स इंडियन पॉलिटी क्लास एट 5 PM. सो ऑल द न्यू पीपल कैन यूज द कोड रूशी. ओके, आप ये कोड यूज करके मेरे सारे फ्री कोर्सेस जो है अनअकैडमी पर एक्सेस कर सकते हो. दिस कोड विल गिव यू ऑल द एक्सेस टू ऑल माई फ्री कोर्सेस ऑन अनअकैडमी. ओके, टिस्का मंडे से शुरू होगा, मंडे से शुरू होगा जॉन्टी, स्टार्टिंग विथ टिस फ्रॉम मंडे 11 AM. ओके, मंडे 11 AM. चलो, सो थैंक यू गाइज फॉर ज्वाइनिंग टुडे सेशन. बिफोर वी पार्ट वेज,
Let me just quickly tell you about an Academy Plus subscription. The 1 year plan goes for 17,500 rupees only, and the 2 year plan goes for 21,000 rupees only. So if you put this code, guys, ye code agar use karte ho, aapke bahut kaam aayega. You will get a 10% straight away discount. So this will go for 15,750 rupees only, and this will go for 18,900 rupees only, guys. Thank you, guys. Thank you. Thank you. So these are some other popular courses on Unacademy. Not only you, even your friends and family can be benefited through it. So if anybody is preparing for this exams, please ask them to check out the amazing courses on Unacademy. Thank you. Last but not the least, please do not forget to subscribe to our channel. That is Unacademy Cat. Okay, guys, please like it, share it, and subscribe our channel. Okay, ye mera personal Telegram group hai. If in case you have any doubt related to GD, GK, ya fir current affairs, always feel free to catch up with me on this Telegram channel. That is Unacademy Cat. Okay, chalo. Bye bye, guys. Have a fantastic day ahead. Okay. Fantastic day ahead. Thank you so much for joining. Good day, guys. Let's crack it. Bye-bye.